सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो ऑन जोजी मास्टर। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज का वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि दोस्तों मैंने जो है वीवो का Y19 जो है बाई किया है। तो इसकी दोस्तों आज हम जो है अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे दोस्तों हमें क्या इसमें फ़ीचर्स और कैसा लुक, कैसा डिज़ाइन जो है देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो चलिए जो है हम आज का वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं हम वीवो Y19 की अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों ये ऐसा स्मार्टफ़ोन है जो मतलब S1 के मुकाबले में हमें दिया गया है, लेकिन इसकी दोस्तों जो प्राइस है वो S1 से कम है। और स्पेसिफिकेशन दोस्तों इसकी जो है हमें S5 से जो है सेम टू सेम देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों जैसे कि पता है आपको कि वीवो जो है हर अपने स्मार्टफ़ोन के साथ एक जो है पाउच वगैरह देते हैं आजकल। तो दोस्तों ये बात जो है आम है, कोई भी कंपनी जो है दे देती है। उसके बाद दोस्तों आप इसका लुक जो है चेक कर सकते हैं, कितना ज़बरदस्त किस्म का डिज़ाइन है इसका। जो इसका दोस्तों कलर है वो बिल्कुल हुआवे के Y9 S के जैसा है, ये आलमोस्ट तकरीबन सेम ही है। और इसके अलावा दोस्तों हमें इसके साथ जो है एक चार्जर दिया गया है। जैसा कि आपको पता है वीवो अपने स्मार्टफ़ोन के साथ जो है एक चार्जर और एक जो है हमें केबल प्रोवाइड करता है। लेकिन दोस्तों इनकी मुझे एक बात बहुत बुरी लगती है कि ये जो है हमें हैंड फ्री प्रोवाइड नहीं करते। उसके बाद दोस्तों आप इसका लुक चेक कर सकते हैं, बिल्कुल स्काई ब्लू इसका जो है कलर है। और जो दोस्तों जो हमें इसकी साइडें दी गई हैं वो हमें गोल्ड के कलर में दी गई हैं, और दोस्तों ये हमें बहुत ही ज़्यादा देखने में अट्रैक्टिव लगती हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे इसके सिम स्लॉट्स की। तो हमें जो इसमें सिम स्लॉट्स जो हैं दिए गए हैं उसमें हम जो है 2 सिम और एक जो है मेमोरी कार्ड एट ए टाइम जो है लगा सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आजकल कोई भी कंपनी जो है वो अपने स्मार्टफोन के साथ जो है कवर हमें जो है प्रोवाइड कर दी है विद इन बॉक्स। तो इसमें भी हमें दोस्तों इसका जो है ट्रांसपेरेंट कवर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अब दोस्तों हम बात करेंगे, हमें इसके साथ जो है एक कापी मिलती है, वारंटी कार्ड की कापी। तो दोस्तों इसका फ़ायदा ये होता है कि हमें जो है हम वारंटी वगैरह इससे क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसकी पिन हमें देखने को मिलती है, जिससे हम जो है इसका सिम स्लॉट जो है आसानी से निकाल सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करेंगे वीवो के Y19 के डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छा दिया गया है। जैसा कि आपको पता है वीवो S1 का जो है उसमें हमें एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है, लेकिन दोस्तों इसका भी डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है। और रैम मेमोरी की दोस्तों हम बात करें तो 4 128 में ये हमें बहुत ही ज़बरदस्त रेंज में देखने को मिल जाता है। और किसी भी कंपनी ने दोस्तों इतना अच्छा और अट्रैक्टिव फ़ोन जो है इस रेंज में नहीं निकाला। ये वीवो का फर्स्ट स्मार्टफोन है जो हमें इस रेंज में देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसका डिस्प्ले जो है मुझे इंतहाई पसंद आया है, और इसका जो कलर है वो लाइक क्रिस्टल जैसा मुझे लगा है। डिस्प्ले दोस्तों बहुत अच्छा ये प्रोवाइड करता है। अब दोस्तों जैसा कि बैक लुक भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। साइडें दोस्तों हमें इसकी जैसा कि मैंने आपको बताया गोल्ड में दी गई हैं। और इसका जो स्मूथनर एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी अच्छा है, कि मोबाइल जब आप यूज़ करते हैं तो इसका जो टच है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। तो दोस्तों इसका जो लुक और डिज़ाइन दिया गया है मुझे वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, क्योंकि दोस्तों फिंगरप्रिंट तो शो ही नहीं हो रहा यहाँ पर। इसका कलर ऐसा है कि अगर आपके हाथ वगैरह लग भी जाते हैं इसके ऊपर तो आपके जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो इसके ऊपर शो नहीं होते। और दोस्तों जो इसकी साइडें दी गई हैं वो बहुत ही प्यारी दी गई हैं। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन जो है बहुत ही अच्छा है, मैं तो यही आपको रिकमेंड करूँगा आप बाय कर दें इसे। दोस्तों इतने कम बजट में आपको जो है कोई कंपनी भी इतना अच्छा स्मार्टफोन प्रोवाइड नहीं करेगी। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा, क्योंकि दोस्तों मैंने अपने लिए ये स्मार्टफोन बाय किया है, तो आप भी इस स्मार्टफोन को जो है बाय कर लें। ये आपकी जो है गेमिंग परफॉर्मेंस भी आपको बहुत अच्छी प्रोवाइड करेगा। तो आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर ज़रूर करें, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि मैं कोई वीडियो भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आज के लिए इतनी ही है। ओके, गुड बाय।